हेलो डियर लर्नर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज आम डिस्कस करवा आउ गोटे पोएम दैट इज फिशिंग। इट इज रिटन बाय गोपा रंजन मिश्रा। ही इज शेयरिंग अबाउट हिज एक्साइटमेंट एंड हिज हॉबी। वन डे व्हाट डिड ही डू ना कौन कले तांकर गोटे डिक्लेरेशन देदेले कि कौन माछ झोल साथी आज आमर डिनर हेब। देन फिशिंग सहित कौन कौन दरकार जोटा कि आम टेक्स्ट रिलेटेड है। फिशिंग रे कौन दरकार ना गोटे लाइन दरकार, रोड रोड दरकार, देखी लाइन दरकार, कौन दरकार आ गोटे बेट। एटा माने जी माछ द्वारा माने माछ को ल्यूर करबा पई ताकू प्रलोभन करबा पई कौन दरकार ना एटा दरकार बेट। तापरे हुक दरकार। आ गोटे कौन ना फ्लोटिंग ऑब्जेक्ट गोटे थाए माने जोटा कि माछ खाइला परे फ्लोट करे कि बुडे सेटा हैला। तो कौन कौन दरकार जने मनीष दरकार फिशिंग पाई, बेट दरकार, लाइन दरकार, हुको दरकार, बंशी दरकार, आ कौन ना बेट दरकार जो आर्तवार्म किए किए आर्तवार्म को नहीं के जानती आउ किए अटा गड़े की नहीं जानती जहाँ किसी भी देखी पानी है। लेट्स बिगिन विथ फर्स्ट स्टैंजा। लाइक ए seasoned angler sure of his feet with fishing rod and line and bait, I said you all wait for me, fish fry tonight our dinner will be. Like a seasoned कहले experience है। Experienced angler means fisherman. Like an experienced fisherman sure of his feet मीन्स निज उपरे निजर कैपेबिलिटी उपरे डिपेंड, कैपेबिलिटी उपरे जीए भरोसा थाए, ट्रस्ट थाए। विथ फिशिंग रड कौन से को उपरे तांकर भरोसा अच्छी फिशिंग रड, लाइन, बेट धरिकी से कहले एवरीवन वेट फॉर मी एंड टुडेज डिनर विल बी विथ फिश फ्राई। आवर डिनर विल बी फिश फ्राई है। देन व्हाट हैपेंड? No, though none of them did say a word on my face, yet I had some chuckles sure at my back. I told myself, let me come back. Though none of them means none of my family members, none of my family members kehi भी did say a word. Any one of my family members did not say any word on my face. मो फेस रे कही कहले ने yet still I had some chuckles. chuckles कहले जो टंट मारिबा हैला, जियरिंग माने उपहास करिबा। सियर एट माई बैक मोर पछरे मते शुभा गला। I told myself I didn't reply to them. मु समान को रिप्लाई देलिनी but I promised myself that let me come back. मते फेरी आसीबा पई दियंतु आ देखंतु मु कोन करि पारे। To the nearby pond I straightway ran with fishing tackle and of course a cane. The minutes passed and the hours dragged. It seemed no luck that day I had. He straightway went to the nearby pond को गले। He ran straightway to the nearby pond with fishing tackle, fishing रे जो equipments को नहीं कि से गले। And of course a cane, and with his fishing tackle there was a cane means जो container है जो उठी माछ रखा जाए cane। This the minutes passed, समय पर समय बीती गला, ड्रैग्ड माने भी पास्ट। इट सीम्ड एटा एमिति जना पड़िला देयर इज नो लक दैट डे। ही हैड नो लक दैट डे। से दिन से अनलकी थिले, तांकु माछ मिलु नथिला। आई थॉट फिशलेस आई वुड रिटर्न होम एंड वुड फेस द जियर्स ऑफ सम। आई थ्रू माई लाइन विथ ए fervent wish, ओ गॉड टुडे प्लीज गिव मी ए फिश। आई थॉट द पोएट गोपा रंजन थॉट fishless he had to return fishless. If he would return without fish to home and he would face the jeers of some, से माने से कौन कले ना our poet Gopa Ranjan Mishra thought that
इफ ही वुड रिटर्न विदाउट फिश फिशलेस जदि से रिटर्न करती ही वुड हैव टू फेस तांकू कौन फेस करने को पड़ो जियर्स टॉन्ट मजाक कहीं केते आनिले कहीकि ऑप्शन माने केते जणक पाखरु कौन करिवो ना जियर्स सुनिबा को पड़ो जियर्स कहले जो टॉन्ट टॉन्ट्स है जो उपहार शुणा पड़ो आई थ्रू माई लाइन तांकर से लाइन को फोपाड़े विथ ए फेरवेंट विश मीन्स डेस्परेट विश करी माने निहाती जोटा देवा अर्थ रे ओ गॉड टुडे प्लीज गिव मी ए फिश प्लीज गॉड गिव मी ए फिश प्लीज सेमिति कहीकि से तांकर लाइन को आउ थरे पोखरी भीतर को थ्रू कले फोपाड़े एंड लो द फ्लोट sank and rose again and popped its head to tell me then this is just the time you men to catch a fish if you can and lo as he threw his line to the pond कौन है ना विथ सरप्राइज कौन लो मीन्स जोटा कि जेमिति कुहागला सेमिति जेमिति कौन ना शैतान नाम नेउ नेउ से हाजिर सेमिति द फ्लोट फ्लोट कहले जोटा कि मु कही से ऊपर फ्लोट कहले एइटा ए जिनसटा सेटा कौन है ना बुड़िले उठिला द फ्लोट sank and rose again माने बुड़िले उठिला and popped its head to tell me then this is just the time you men to catch a fish if you can this is the perfect time to catch you if you want एटा से माने जो फ्लोटिंग कौन फ्लोट जोटा सांख होची आ उठुची रज होची सेटा कौन कहूची ना तांकू कहूची पोएट को कुहा होची कि एटा ही परफेक्ट टाइम जोटा कि इफ यू वांट टू कैच ए फिश then you can now and if you can't do now then you will never है without delay I pulled the string से तार को से लाइन को से टाणी बाहर कले and what a catch did it bring आउ कौन माछ मिलिला ए 1 foot fish गोटे मस्त बड़ माछ ब्राइट एंड फेयर केमिति थिला से ना 1 foot fish ब्राइट थिला एंड फेयर थिला that wriggled in the air से जते बड़े से स्ट्रिंग को टाणी आनिले से तार को से लाइन को जते बड़े से टाणी आनिले पानी रू से कौन देखिले ना 1 foot fish ब्राइट एंड फेयर बहुत पूरा वाइट चक करूची that wriggled in the air wriggle माने जोटा कि एमती हवा at this my joy knew no bound at this my joy knew no bound माने limitless when he saw a 1 foot fish जते बेले से गोटे 1 foot fish को देखिले which is wriggling in the air he has joy with no bound limitless joy थिला से तांकर कौन खुशीर जॉयर लिमिट नथिला से खुशीर तांकर सीमा नथिला ही रेन एक्साइटेड राउंड एंड राउंड से गोल गोल कले बुलिले बट विथ ए गेस्पिंग माउथ ए विस्टफुल लुक इट सीम टू से प्लीज अनहुक मी एंड लेट मी गो अगेन बट व्हेन ही नोटिस टू द 1 foot फिश जिते बड़े से गोटे एत बड़ फिश को नोटिस कला मैंने से खुशी रे एक्साइटेड हो गले आ राउंड राउंड बुलिले भी बट व्हेन ही नोटिस्ड से माछ को जिते बड़े नोटिस कले विथ ए गेस्पिंग माउथ माने पाटी आ करिकी से कौन करिछि से पाटी आ करिकी एंड विचफुल लुक से जमिति रिक्वेस्ट करूछि इट सीम टू से प्लीज अनहुक मी प्लीज मते से कौन बंसी रु मते से हुक रु अनहुक करो एंड लेट मी गो अगेन मते आउ थरे जीवा को दियो टू माई होम माई वाटरी डेन मोर जल भीतर को जीवा पाई दियो आई डिड थिंक ऑफ माई 3 hours लेबर एंड द स्पाइसी फिश फ्राई फ्लेवर बैक होम सम मॉकिंग फेस वुड स्टेयर फॉर नथिंग हाउ एवर आई डिड केयर से कौन है ना से निजको तांकु खराब लागिला जेते बेले से जिनसटा को नोटिस कले कि माछ से कौन एते बड़ माछ मते रिक्वेस्ट करूछि कि आ थरे छाड़ी देबा पई ही डिड कौन भाबिले
डिड ऑफ हिज 3 hours लेबर जो 3 घंटार परिश्रम एंड आ गोटे कौन थिला ना गोटे तो लेबर थिला एनादर इज फिश फ्राए फ्लेवर जो फिश फ्राएर फ्लेवर जोटा तांको स्वाद सेटा भाबिले आ गोटे कौन भाबिले ना मॉकिंग फेस वुड स्टेयर तांकु देखिबे मॉकिंग फेस कहले उपहास करिवा पई तांकु जो आगे आसीबे सेमानकु तांकु फेस करिवा पई पड़िबो फॉर नथिंग हाउएवर आई डिड केयर किछि भी नुहे जाहाकु मु केयर करे एज द सन वाज सिंकिंग बिहाइंड द हिल ए स्ट्रेंज फीलिंग माय हार्ट डिड फील इन द इवनिंग्स क्रिम्सन ग्लो विथ ग्रेटर जॉय आई लेट इट गो दो ही केयर अबाउट mocking face and fish fry flavor and his 3 hours labor जदियो से सही गुड़ा भी मैटर करन तांको लाइफ रे वैल्यू करे स्टिल एज द सन वाज सिंकिंग जेते बेले सन बुड़ी जाउथिले सेटिंग करी जाउथिले बिहाइंड द हिल पछरे स्ट्रेंज फीलिंग गोटे अद्भुत स्ट्रेंज कहले अद्भुत फीलिंग तांको हार्ट को आसिला फील कला माने तांको हार्ट रे गोटे अद्भुत फीलिंग्स आसिला अनुभव आसिला इन द इवनिंग्स क्रिम्सन कहले पूरा पूरी रेडिश बहुत रेडिश से क्रिम्सन जो सेटिंग सन रो जो ग्लो थिला ता साथी रे विथ ग्रेटर जॉय बहुत खुशी रे से तांको मन को गोटे स्ट्रेंज फीलिंग्स आसिला आ कोन कले ना ही लेट इट गो से तांको जीवा पई देले आ जदी किछि भी डाउट थाए मते पचारि देबो आउ कौन मोर नेक्स्ट क्लास रे तार क्वेश्चन आंसर करवा है।